साथियों, आज मेरे भाई की शादी है और भैया नई नवेली भाभी लाने चले गए। तो माँ बोली क्यों ना दुल्हन के कमरे को सजाया जाए, क्योंकि दुल्हन का कमरा इतना सुंदर होगा, दुल्हन उतनी ही खुश होती है। और कहा जाता है कि नई नवेली दुल्हन के घर में आने से घर में खुशियाँ ही खुशियाँ आ जाती हैं। और ऐसा माना जाता है कि नई दुल्हन के संग माँ लक्ष्मी भी घर आती है। इसीलिए दादी दुल्हन को दाहिने पैर से ही घर में प्रवेश करती है। घर में भाभी आने से मेरे दो फायदे हैं कि मुझे एक नई दोस्त मिल जाएगी और मुझे घर का कोई काम भी नहीं करना पड़ेगा। अब हमारी सजावट पूरी होने वाली है, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जा बच्चे, तुझे मेरी कसम, तू अभी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर। तो लास्ट में हमने बहुत ही सुंदर रूम सजा दिया।